हे ऑल, वेलकम बैक टू माय चैनल सोनाली वाइन्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। हम्पी जो कर्नाटक का मशहूर लोकप्रिय पर्यटक स्थल और प्राचीन शहर है, जो किसी समय में विजयनगर के राजाओं के साम्राज्य का हिस्सा हुआ करता था। एक समय था जब हम्पी बहुत संपन्न और वैभवशाली हुआ करता था और 14वीं शताब्दी के दौरान राजा देवराज ने अपने राजकाल में यहाँ एक भव्य मंदिर बनवाया, जिसका नाम था विट्ठल मंदिर, जो भगवान विष्णु का मंदिर था। इस मंदिर के आगे आने वाले राजा कृष्णदेवराव ने भी अपने राजकाल में विस्तार करवाया। ऐसा कहा जाता है कि यह मंदिर हम्पी के प्राचीन मंदिरों और भवनों से सबसे सुंदर मंदिर है। विट्ठल मंदिर को श्री विजय टेम्पल भी कहते हैं। यहाँ भगवान विष्णु अपने विट्ठल रूप में विराजमान है। हम्पी एक बेहतरीन पर्यटक स्थल होने के साथ साथ दुनिया भर के शोधकर्ताओं के लिए शोध का केंद्र भी है और इसलिए इस जगह को यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी घोषित किया गया। क्या बात है जो इस मंदिर को इतना खास बनाती है। इस मंदिर की स्थापत्य कला द्रव्य निर्माण शैली पर आधारित है। पत्थरों को काट काट कर निर्माण करे इस मंदिर में बेहद ही सुंदर शिल्पकारी की हुई मूर्तियां, आकृतियां हर जगह दिखाई देती है, जिनमें छोटी सी छोटी बारीकी का ध्यान रखा गया था। इसके अलावा एक और चीज इस मंदिर की है जो देश विदेश के लोगों और यहाँ तक शोधकर्ताओं को भी अपने तरफ आकर्षित करती है। वह है यहाँ के बने हुए खास तरह के खम्बे। इस मंदिर में कई मंडप है, सभा मंडप, रंग मंडप, कल्याण मंडप और उत्सव मंडप, जहाँ हर जगह बहुत बारीक मंत्र मुग्ध कर देने वाली शिल्पकारी की हुई है। फिर चाहे वो दीवारें हो या मंडप की छत, यहाँ तक कि खम्बे को भी सुंदर नक्काशियों से सजाया गया है। और इन सब के बीच है आश्चर्य करने वाले रंग मंडप में मौजूद करीब 56 खम्बे। और अब जान के हैरान हो जाएंगे कि ये सारे खम्बे एक ही चट्टान को काटकर बनाए गए हैं। और उसके साथ ही जब इन खम्बों से कोई चीज टकराती है या इन खम्बों पे आप अपनी उंगलियों को भी बजाएंगे तो इन खम्बों से मधुर संगीत निकलती है और वो शब्द अलग अलग तरह की ध्वनियां होती हैं। शोधकर्ता बताते हैं कि हर खम्बे के आसपास कुछ और छोटे छोटे खम्बों को बनाया गया है, जिनकी संख्या भी अलग है, जिनसे अलग अलग तरह के म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की आवाज निकलती है। कहा जाता है कि इस मंदिर का निर्माण उस समय के सबसे बेहतरीन वास्तुकार, शिल्पकार और अन्य कारीगरों की बुद्धिमत्ता और कार्य कुशलता की वजह से हुआ था। और इसमें भी चौंकाने वाली बात यह है कि इन खम्बों में से जो ध्वनियां निकलती हैं, वो किसी एक पत्थर के कारण हो ही नहीं सकता। शोधकर्ता बताते हैं कि इस तरह की ध्वनियां कई तरह के पत्थरों और केमिकल्स के मिश्रण से तैयार करे गए पत्थरों से ही निकल सकती हैं, जो कि दुनिया में सबसे पहले 19वीं शताब्दी में USSR में बनाए गए थे। दुनिया भर के शोधकर्ताओं के पास इस बात का कोई जवाब नहीं है कि कैसे कई सौ साल पहले भारत में इस तकनीक के प्रयोग से इतनी उत्कृष्ट चीज का निर्माण हुआ। क्या हमारे भारतीय लोगों के पास इस तकनीक की जानकारी पहले से थी? अगर थी तो कैसे? और अगर ये माने कि इस तकनीक का आविष्कार भारत से बाहर देशों में हुआ था, तो फिर ये खंबे भारत में कैसे बने? यह सच है कि हमारे प्राचीन लोगों के पास ऐसी ऐसी चीजों का ज्ञान था जिसके बारे में उस समय के अन्य देशों के लोग सोच भी नहीं सकते थे। फिर चाहे वो कंस्ट्रक्शन हो या फिर स्पेस साइंस हो या फिर चिकित्सा विज्ञान की बारीकियां हो। और उस ज्ञान का भंडार लिखित रूप में नालंदा विश्वविद्यालय में कई सौ साल पहले मौजूद था। और अगर इस विद्यालय को जला के नष्ट नहीं किया गया होता तो सोचिए आज हमारा देश भारत कहाँ होता। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और ऐसी ही इंटरेस्टिंग स्टोरी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और खुश रहें।